हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू टेक वीडियो। तो आज की वीडियो में हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू इन दो कीबोर्ड और माउस का। तो आज हमारे पास है बबल कीबोर्ड वायरलेस एंड ये माउस है हमारे पास 3 डिवाइस सपोर्टिव है। एंड हमारे पास है ये गेमिंग कॉम्बो वायर्ड कीबोर्ड प्लस वायर्ड माउस और ये बहुत अच्छा माउस है एंड इसमें RGB लाइट्स भी है। तो चलिए अनबॉक्स करते हैं एंड रिव्यू करते हैं। पहले हम ये वाला बबल कीबोर्ड खोलेंगे। ये सब मैंने यूज किए हैं, तो मुझे आपको दिखाना है कि ये कैसे रिव्यूज इनके मुझे दिखाने हैं आपको। ये बहुत अच्छे कीबोर्ड है, मैं खुद ये यूज कर रहा हूँ अभी। ये वाला मैं खुद अभी यूज कर रहा हूँ फॉर ए नॉर्मल यूज। ये मैंने गेमिंग के लिए मैं प्रेफर नहीं कर सकता क्योंकि इसकी कीज मुझे नहीं लगती है गेमिंग के लिए, मुझे ठीक नहीं लगा। मुझे एक मतलब पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे नहीं लगा कि गेमिंग के लिए ठीक है, लेकिन अभी मैंने इससे कोई गेम वेम नहीं खेली है। एंड मैंने एक माइनक्राफ्ट ट्राई की थी मैंने, लेकिन वो भी अच्छी नहीं हुई, इससे मुझे नहीं कुछ अच्छा ये आया। एंड ये है इसकी कीज और ये 3 डिवाइस को सपोर्ट करता है। एंड इसके यहाँ पे हैं ये USB ये, और ये है इसके ये, और ये है कीबोर्ड। एंड इस पर सेल लगती है, इधर यहाँ पे इसको सेल लगती है, इसमें सेल डाल के हैं 2 सेल्स लगती है इसमें। और यहाँ पे हो जाता है ऑन, हो गया ऑन। ये है इसका ये डोंगल वाला USB वाला। एंड यहाँ पे होता है इसका चेंज, ये ब्लूटूथ सेकंड डिवाइस के लिए और ये ब्लूटूथ फर्स्ट डिवाइस के लिए। तो इसको हम साइड में रखते हैं और हमारे पास है माउस इसके बाद, और इसके साथ हमें केबल मिलती है चार्ज करने के लिए। और ये माउस प्राइवेटली पर्सनली मेरा फेवरेट है बिकॉज ये यहाँ से खुल भी जाता है एंड इसके पास भी यहाँ पे एक USB से भी हो जाता है कनेक्ट। एंड ये भी 3 डिवाइस है और यहाँ पे इसको ऑन का बटन है और ये ऑन करते हैं। और यहाँ पे इसका 3 डिवाइस है, ये USB के लिए और ये ब्लूटूथ 1 और ये ब्लूटूथ 2। एंड ये है इसका चार्जिंग, ये यहाँ पे चार्ज दिखाता है कि कितना चार्ज है। तो ये मेरा पर्सनली मैं यूज़ कर रहा हूँ बहुत टाइम से, ये कुछ 2-3 महीनों से मैं यूज़ कर रहा हूँ खुद के लिए। तो हम इसको भी साइड रखते हैं। अब हमारी बारी है इसकी। तो ये मेरा फेवरेट, वन ऑफ द फेवरेट गेमिंग कीबोर्ड है। ये मेरा वन ऑफ द फेवरेट गेमिंग कीबोर्ड है मेरा। मैंने ठीक ठाक यूज़ किया है 1-2 महीने के लिए। और ये है इसका माउस और ये है इसका ये। तो मैंने ये बहुत यूज़ किया, मुझे बहुत अच्छा लगता है। लेकिन ये सिर्फ 1 डिवाइस सपोर्टिव है एंड इसकी केबल भी ठीक ठाक मिल जाती है, हमें कुछ खास भी नहीं है। लेकिन ये बहुत अच्छा कीबोर्ड है। एंड यहाँ पे इसका ये जिसमें भी आप ये कनेक्ट करोगे तो वहाँ पे आपको ये जो ये वाला जो मिलता है, ये वाला जो आपको मिलता है, ये इससे वॉल्यूम अप और डाउन हो जाएगा, ऐसे अप हो जाएगा, ऐसे डाउन हो जाएगा, और इसको टैप करने से म्यूट हो जाएगा। एंड ये तो आपको पता ही है, ये आगे पीछे है और ये नाम लॉक है और ये बाकी कीज है इसकी। और हम आपको इसकी RGB भी दिखाएंगे। तो ये आप देख सकते हो, ये है इसकी RGB लाइट। एंड ये बहुत अच्छा कीबोर्ड है, इसकी आवाज़ भी आप सुन सकते हो। तो ये है कीबोर्ड और ये माउस है। तो सुन ली होगी आपने इसकी आवाज़। और ये माउस है, माउस में इसको बैक का ऑप्शन भी आता है, यहाँ से आप बैक भी मार सकते हो। एंड ये कलर के लिए है और ये तो व्हील है, आपको पता ही होगा। एंड यहाँ पे इसका कलर, ये लाइटनिंग ऑफ भी हो जाती है और ऑन भी हो जाती है। तो पर्सनली ये मेरा फेवरेट, वन ऑफ द फेवरेट कीबोर्ड है, वन ऑफ द फेवरेट कीबोर्ड है मेरा। तो ये था आज इन 2 कीबोर्ड्स का रिव्यू। तो मिलते हैं और किसी नए रिव्यू के साथ, नए गैजेट्स के साथ। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, बाय बाय।